वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग्स। तो दोस्तों मेरे पास एक हेलीकॉप्टर है, आपको वो दिखाता हूँ, उसकी मनी और मैं किधर से लाया था वो दिखाता हूँ। आ जाओ दोस्तों, ये वही हेलीकॉप्टर है। तो देखो दोस्तों, इसका बटन इधर से है, ये देखो चार्जिंग पिन, और ये रहा, आप देख ही सकते हो अंदर ये रहा, और ये खुल भी सकते हैं एक तरीके से इधर से। और ये रहा, ऐसा मॉडल है इसका, इसमें लाइट भी जुड़ती है, आपको दिखाता हूँ, देखो। और देखो दोस्तों, ये चालू की हो जाती है, हम जाके हम दिखा देंगे। अब देखना, अब ऐसे अब कौन सी आवाज आएगी। चलो दोस्तों, स्टार्ट कर लिया। तो दोस्तों ये हाथ से उड़ सकता है। अब इसकी क्वालिटी